तो कुछ इस तरीके का बॉक्स आपको यहाँ पे बोल्ट मिराज का देखने को मिल जाता है। कुछ इस तरीके की वॉच की लुक जो है होने वाली है। नेक्स्ट हमें यहाँ पे काफ़ी सारे कार्ड जो है मिल जाते हैं एंड आपको एक यहाँ पे बारकोड स्कैनर मिल जाता है जिसके थ्रू आपको मिनिमम 100 रुपीज़ का पेटीएम जो है वो एज अ अवार्ड यहाँ पे मिलने वाला है। नेक्स्ट थिंग हमें यहाँ पे वॉच मिल जाती है एंड किस तरीके से पूरी पैकिंग कर रखी है आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। सो पैकिंग इज़ रियली नाइस। सो इसके बारे में बाद में बात करते हैं। बाकी वॉच की लुक देखो यार, ऐसे देखने में लग रही है ना एकदम काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग सी वॉच। एक हमें यहाँ पे पोको पिन चार्जिंग केबल जो है वो मिल जाती है। हमें यहाँ पे वॉच का स्ट्रैप लूज़ करने के लिए, टाइट करने के लिए अलग से जो टूल है वो दे रखा है।